हेलो माय डियर स्टूडेंट, आज हम जो वर्ड है, इंग्लिश का वर्ड है, उसको पढ़ने के लिए हमें सबसे पहले जानकारी होनी चाहिए 26 अल्फ़ाबेट को, अक्षरों को और अक्षरों का नाम और उसकी आवाज़ को। जैसे कि आप यहाँ पर थंबनेल में देख सकते हैं। नेम क्या हुआ? जी, और उसकी आवाज़ क्या है? ग। तो आज हम साउंड्स ऑफ अल्फ़ाबेट पढ़ेंगे। आप देख रहे हैं डीडी की पाठशाला। मैं हूं आपका गुरुजी दानेश्वर ध्रुव जी। तो चलो करते हैं साउंड्स ऑफ अल्फ़ाबेट पढ़ना शुरू जी। तो चलो आ जाओ भाई। आज हम जो है साउंड्स ऑफ अल्फ़ाबेट अर्थात अल्फ़ाबेट के फोनिक्स साउंड के बारे में जानेंगे। जैसे अल्फ़ाबेट है, उसका एक नाम होता है। जैसे देख लो यहाँ पर बी, बी नाम हुआ और बी की आवाज़ क्या होगा? वो होगा ब। बी का आवाज़ क्या होगा? ब, अर्थात साउंड क्या होगा? ब होगा। तो ऐसा ही और अन्य जो लेटर्स हैं, अल्फ़ाबेट्स हैं, उसके बारे में जानेंगे कि उसके नाम क्या है और उसकी आवाज़ क्या है। तो 5 वावेल होते हैं इंग्लिश के अल्फ़ाबेट्स में और जो बचा 21 कंसोनेंट व्यंजन होते हैं। तो सबसे पहले हम लोग कंसोनेंट्स का नाम और उसके आवाज़ के बारे में जानेंगे। यह जो वीडियो है सबके काम आएगा, पढ़ने में आपको आसानी होगी। अगर हम 12 खड़ी याद कराए अपने बच्चों को, है ना, का की इंग्लिश में, तो उसको पढ़ने में या याद करने में बहुत कठिनाई आएगी। अगर इस माध्यम से बच्चे को सिखाओगे या बच्चा खुद वीडियो देख रहा है वो सीखेगा, तो उसको वर्ड पढ़ने में, इंग्लिश के सेंटेंस पढ़ने में, पैराग्राफ पढ़ने में बहुत ही आसानी होगी। तो पहला देखते हैं कंसोनेंट बी। अगर बी बोल रहे हैं, हिंदी में भी लिख देते हैं बी, तो इसमें कौन सा वर्ण आ रहा है? ब। तो इसकी आवाज़ क्या होगा? ब होगा। बी के बाद अल्फ़ाबेट लेते हैं सी, और सी की आवाज़ होगी क। स नहीं होगा, क होगा। जैसे कैमरा, कार, ठीक है। उसके बाद आ जाता है डी। डी बोल रहे हैं तो देखो ड दिखाई दे रहा है, तो इसकी आवाज़ क्या होगा? ड। उसके बाद नेक्स्ट जो कंसोनेंट वर्ड है एफ है, तो एफ की आवाज़ होगी फ। क्या होगी? फ। जैसे फन बोलते हैं ना, वैसे ही। उसके बाद जी। जी की आवाज़ जो है थोड़ा अलग होगा, इसका आवाज़ होगा ग। क्या होगा? ग। जैसे जी फॉर गन बोलते हैं तो ग आ रहा है इसका आवाज़। एच का आवाज़ सबसे अलग होगा, एच का आवाज़ होगा ह। नाम क्या हुआ? एच, आवाज़ क्या हुआ? ह। वैसे ही जे। जे बोल रहे हैं तो इसमें स्पष्ट दिख रहा है ज, जहाज, जैसे जहाज, तो इस नाम क्या हुआ? जे, और आवाज़ क्या हुआ? ज। एंड नेक्स्ट है देखो के। के लिखो, हिंदी में बाजू में लिख देते हैं। तो के तो नाम हुआ अल्फ़ाबेट का और उसकी आवाज़ क्या हुआ? क हुआ। नेक्स्ट एल। एल नाम और इसका आवाज़ होगा ल। यहाँ देखो लास्ट ए ल, एल, तो ल आ रहा है तो इसकी आवाज़ क्या होगा? ल। जैसे लायन। तो एम। नेक्स्ट ये हो गया अल्फ़ाबेट का नाम एम और आवाज़ हो जाएगा इसका म। ए म, तो म को देखो लास्ट में म आ रहा है तो ये आ जाएगा म। अल्फ़ाबेट नेक्स्ट लेते हैं एन। ये हो गया नाम और इसकी आवाज़ होगी न। नेक्स्ट बोलते हैं ना, नेक्स्ट। अगला अल्फ़ाबेट है पी। पी नाम और इसकी आवाज़ होगी प। जैसे पीकॉक। वैसे ही क्यू। क्यू का होगा क्व, जैसे क्वीन। एंड नेक्स्ट है आर। ये नाम हुआ आर और इसकी आवाज़ क्या होगी? र, जैसे रेट।
ठीक। और उसके बाद है एस, एस नाम, और इसकी आवाज़ होगी स, सड़क वाला। नेक्स्ट अल्फ़ाबेट लेते हैं टी, टी नाम, और इसकी आवाज़ होगी टा, जैसे टाइगर। नेक्स्ट है वी, वी नाम हुआ और इसकी आवाज़ क्या होगी वा। डब्लू है तो डब्लू का भी आवाज़, डब्लू इसका नाम हो गया और इसका आवाज़ क्या होगा वा, वाच बोलते हैं ना, वी फॉर वैन और डब्लू फॉर वाच। और नेक्स्ट जो है कंसोनेंट वर्ड है एक्स है, एक्स नाम हुआ इस अल्फ़ाबेट का और इसकी आवाज़ होगी एक्स। एंड नेक्स्ट है वाई, वाई क्या हुआ नाम हुआ और इसकी आवाज़ होगी या, जैसे याक बोलते हैं, या यस ये बोलते हैं। और लास्ट कंसोनेंट है जेड, जेड का ज होता है और झ भी होता है, जैसे झंडू बाम जेड लिखा रहता है, ज नहीं बोल रहा हूँ, ज और झ दो होता है इसकी आवाज़। तो इस तरह से ये क्या हो गया कंसोनेंट हो गया। तो इस आवाज़ को अच्छे से याद करके रखना। और इसके बाद जो बच गया 5 वावेल, उसके बारे में जानते हैं और किस तरह से जोड़ के वर्ड बनेगा वो भी जानते जाएंगे। ठीक है, तो 5 वावेल होते हैं ए, ई, आई, ओ, यू, ये 5 वावेल है। और इस 5 वावेल जैसे ए नाम हुआ और इसकी आवाज़ जो है 4 होती है। तो याद करने का पहला वाला आवाज़ जो है अच्छे से याद रखना, जैसे बता रहे हैं ना, ए नाम हो गया वावेल का और इसकी आवाज़ होगी ऐ, ऐ। ठीक है, जैसे देखो एंट, एंटी, एंट, एक ऐ हो गया, एन कन्ना, टी कट्टा, एंट, ये हो गया पहली आवाज़। और अ की, ए की पहली आवाज़ ये हो गया ऐ और दूसरी आवाज़ होगा आ, जैसे CAR कार, तो सी का हो गया और ए का आ की मात्रा, जैसे आ आवाज़ बताया हूँ, और आर का रा, तो कार हुआ। वैसे ही तीसरी आवाज़ होगी आ, औ जैसा उच्चारण होगा आ, जैसे BALL बॉल, और जैसा उच्चारण हो रहा है। बी का ब, अ का आ, औ चंद्र लगा है ना, और एल का ला, तो बॉल। और लास्ट इसका आवाज़ होगा, साउंड होगा ए, जैसे LADY लेडी, एल का ला हुआ, ए का ए की मात्रा लग गया ले, डी का ड और वाई का ई की मात्रा। ये वाला बाद में बताएंगे, नेक्स्ट वीडियो में ये सब समझाएंगे कि यहाँ पर BALL आया था, है ना, तो 2 एल हुआ तब भी से हम ला पढ़ रहे हैं, और ये अंत में डी आया, वाई आया और इसको डी पढ़ रहे हैं। क्यों पढ़ रहे हैं ये वीडियो बनाते जाएंगे तो आपको समझ में आते जाएगा, देखते जाना। ठीक है, तो ये सब जानकारी प्राप्त करने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और बेल आइकन को दबाना पड़ेगा ताकि आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो कि नया वीडियो डल चुका है। तो ये हो गया ए साउंड, ए अल्फ़ाबेट का साउंड। ठीक है, अब नेक्स्ट जो है वावेल्स अल्फ़ाबेट है, लेटर है ई, और ई की आवाज़ होती है पहला। यहाँ 3 जानेंगे, ई की 3 आवाज़ होती है। तो ई का होगा ए, जैसे EGG एग पढ़ रहे हैं, और वैसे ही पढ़ते हैं हेन, HEN, एच का हा हुआ, ई का ए की मात्रा, एन का ना, हेन। वैसे ही नेक्स्ट, ये 3 उदाहरण हो गया इसका। और दूसरी आवाज़ होती है अ, जैसे पर्क वाला, PERK, पी का प, ई का अ। अब पी में अ की मात्रा, आ की मात्रा तो नहीं है तो प का प ही रहेगा, आर और के, तो पर्क चॉकलेट वाला। ठीक है, तो ये हो जाएगा। अब और देखो
इसका एक और होता है ई, जैसे हीरो बोलेंगे, HERO, एच का हा, ई का क्या हो गया, ई की मात्रा लग गया, और आर का रा, ओ का ओ की मात्रा, तो हीरो हो गया। 3 नंबर का वावेल है आई। आई क्या हो गया, इससे ये नेम हो गया अल्फ़ाबेट का, और इसकी आवाज़ पहली आवाज़ होगी ई, जैसे PIN के पिंक, तो ई की मात्रा लग गया, पी का प, आई का ई की मात्रा, एन का अधना, और के का पिंक। और इसकी दूसरी आवाज़ होगी अ, क्या होगा अ, जैसे बर्ड, पक्षी, बी का ब, आई का आ हो गया, क्योंकि आई के बारे में जान रहे हैं, आर का र और डी, बर्ड, ये हो गया। और नेक्स्ट आवाज़ होगा इसका, तीसरे नंबर का आवाज़ होगा आई, जैसे आइडिया और आइस, आई को आई पढ़ दिए, और आइडिया, आइस और आइडिया, ये इसके उदाहरण हैं। तो आई आया, आवाज़ आई आया, ठीक है। तो इसकी कितनी आवाज़ हुई, 3 आवाज़ हुई। ए का कितना आवाज़ हुआ, ये याद रखना, 4 आवाज़ हुआ, साउंड हुआ 4। ई का कितना हुआ, इसका हुआ 3। आई का कितना हुआ, 3। और अब जानते हैं ओ वावेल का आवाज़ अर्थात साउंड, इसकी भी आवाज़ होगी 4। पहला 4, उसके बाद 3 3, है ना, 4 3 3, उसके बाद फिर 4। अब देखो ओ की पहली आवाज़ होगी ओ की पहली आवाज़ होगी औ जैसे ऑरेंज और डॉग, ठीक है। और इसकी दूसरी आवाज़ होगी अ, जैसे वर्ड, WORD, वर्ड, ये दूसरी आवाज़ हो गया। और ओ की तीसरी आवाज़ होगी ओ, जैसे रोल, ROLL, रोल, क्या पढ़ेंगे, रोल, तो आर कर रहा, ओ की मात्रा बन गया। और आ, चौथी आवाज़ होगी आ, जैसे काव, COW, काव, ये हुआ। इन जो वावेल है वो क्या बनता है, मात्राएं बनती है ना, कंसोनेंट के साथ मिलके मात्राएं बनती है। तो इन वावेल साउंड को जानना अति आवश्यक है। लास्ट वाला बच्चा है यू वाला, उसको जानते हैं। तो यू की आवाज़ होती है 3। तो पहला आवाज़ होता है अ, जैसे अम्ब्रेला, यू आ गया, अम्ब्रेला, अंकल बोलते हैं ना, तो अ आवाज़ आ रहा है किसका, यू से, वर्ड पढ़ रहे हैं तो अ आवाज़ आ रहा है। और इसका दूसरा होता है उ, जैसे पुल, पी का प, यू का उ की मात्रा हो गया, उ की मात्रा हो गया, एल का ला, पुल, पुल पढ़ेंगे इसको, है ना। और यू का यू आवाज़ भी होता है, तीसरा नंबर का आवाज़, जैसे यूनिट, UNIT, यूनिट। तो इस तरह से ये क्या हो गया, आपका वावेल का नेम हो गया और उसकी आवाज़ें हो गई। लेकिन पढ़े बहुत सारा लग रहा है, तो हमें क्या करना है, पहला को ज़्यादा इम्पोर्टेंट देना है। जैसे ए का ए, इसको इम्पोर्टेंट देना है, बाकी का इस्तेमाल कम होता है। सबसे ज़्यादा किसका होगा, ए का। ई का कौन सा याद रखना है, ए, ठीक है। और आई का ई याद रखना है। ओ का औ, ऑरेंज वाला, ये याद रखना है शुरू का। और यू का याद रखना है अ, अम्ब्रेला वाला। तो ऐसे याद रखोगे तो कोई भी इंग्लिश का वर्ड है पढ़ने में आसानी होगी, अच्छे से पढ़ने आएगा। तो यह जो वीडियो है, जिसको अच्छे से पढ़ने नहीं आता और उसको सिखाना चाहते हैं, तो इस माध्यम से सिखाना, है ना। 12 खड़े याद करवाओगे तो लंबा समय लगेगा और परेशानी होगी। तो सीधा अल्फ़ाबेट याद हुआ 26 और उसकी आवाज़ को बता दो, फिर वो जोड़ के पढ़ना सीखेगा। अभ्यास, निरंतर अभ्यास करेगा तो अवश्य सीखेगा। आशा करता हूँ यह जो वीडियो है आपके लिए हेल्पफुल होगा। ऐसे ही और अन्य वीडियो की जानकारी के लिए हमारे चैनल DD की पाठशाला को सब्सक्राइब कीजिए और दबाइए बेल आइकन को, ताकि आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से नए वीडियो की जानकारी मिलती रहे।
तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।